Welcome to An Academy, and today for us and with us is All India Rank 3, Pratibha Verma. This is, I mean, to say such a rank is so awesome. Pratibha, heartiest congratulations from all of us at An Academy. Done a commendable job. Very, very nicely done. An awesome performance. Thank you for being with us. And I hope and pray that all that you tell us and to our learners and our aspirants will go a long way in helping them achieve their aims and dreams also. Congratulations. Thank you so much for having me here, first of all. I got this opportunity to reach out to a number of, probably lakhs of students through this platform. And I think if I can help them, it would be just a blessing of God for me. And secondly, whatever has happened that I have got AIR3, I just want to thank God for making this possible for me. It is just amazing. It is amazing feeling that I have reached this far. And thank you to An Academy as well, because they are giving me this opportunity to reach out to so many students. So thank you so much. Pratibha, we'd like to know something more about where you come from, how was your schooling, what is your qualifications, your college, something so that our learners get to know who has done this commendable job and everything else about you, please. So I was born and brought up in Sultanpur, Uttar Pradesh. It's a very small town in, it's very close to Lucknow, but it's a really small town. So I had studied here only. So I completed my education up to 10th class in Hindi medium from UP board. And after that, with decision of my family and from their inputs, I decided to switch to English medium because they also thought that it would be better for me if I want to go for higher education in prestigious institutions in India. Plus, it would be good for having an English communication skills better in that way for me to get a good job. So that was the basic idea before it started. Then I went to 10 plus 2. Then I somehow, I worked for clearing joint entrance examination, and I was able to do it because of support from my family members and obviously my friends and everyone. So after that, I went to IIT Delhi. I completed my BTech there in engineering physics. After that, I worked in Vodafone for 2 years. Then while I was working there, I realized that I was completely cut off from the society. I was making absolutely no impact on people's lives. When I knew from days of my college, when I was working in NSS, that I have to help people. I want to work for them. I was engaged in a number of initiatives, for example, educating children, for working towards remedial education, which was aimed at bringing up the quality of education for basically unprivileged children. And apart from that, I was working for adult education as well, where I was interacting with a lot of women. And I knew that they were not empowered. They needed education to be able to carry out their daily transactions. So these were the experiences which added to my motivation to become an IAS officer. And then I resigned in 2016. I came to prepare for this examination. And since then, this journey of hard work and putting days into this examination started, and finally it has paid off in wonderful way, and I'm just thankful to the God for this. That is great. Since I practice in the Supreme Court for the last, I've been practicing for the last 15 years, and we work with the best of the best. I hope you're in the Apex Court and so on and so forth. I am always impressed by anyone who's already achieved considerable things in their academic career, but still they have the national life, the social service at the back of their mind. So that must be a very important motivation, since you already were an IITian. Okay. So you could have very easily taken the much dreaded path and not take this difficult challenge. So if I'm not wrong, you've taken multiple attempts at this exam, if I'm correct. Yeah, that's right. This was my third attempt. So, Pratibha, this brings me to the first question, which many of our learners and aspirants are very scared of. And in fact, they have a wrong notion. So this could be an opportunity for us to correct it also. So many of them feel that it is a big gamble in their life. Okay, like a UPSC exam, they would think that if we don't pass in the first attempt, then we are not capable or something like that. So how do you want them to
correct the mistakes, if at all they made the mistakes in the first ones, how to pick themselves up, God forbid, if they don't make it in the first attempt. What is the mindset of a person who has managed this exam with such flying colors? So as you said, a number of students are not able to make it in their first attempt. Same thing happened with me. I was not even able to clear the prelims in my first attempt. And I had missed from about 6 to 7 marks from clearing the cutoff. So that was, in a way, was in some way inspiring that I am just 5-6 marks away from clearing the cutoff. And in the same way, I got to know that there are a number of weaknesses in my preparation strategy itself. And when you basically look inside that, what are your mistakes, where you are lacking, then you can work upon it. Secondly, your motivation for the service has to be very clear. Why do you want to come here? It requires a lot of hard work just to get here. Secondly, it requires even harder work when you become an IAS. So your motivation has to be really clear to work for this service, getting to this service year and year, every year you have to work for this. So I have also worked for 4 years before I was able to get rank 3. It was a hard journey. It was really hard. You require willpower every day. So motivation has to be clear. Secondly, support from family is very important. Without them, I would have never cleared. Thirdly, when you fail in one attempt, you really have to stop blaming everything else, and you have to look what you have done wrong this time. You have to really look for it. You have to search for it, and then you improve upon it. And for that, there are a number of videos from toppers. I have done the same things that toppers had done in previous years. I have done nothing different, and I don't think anyone else is doing anything different. It's just that people are able to realize their own strengths and weaknesses. Yes. You cannot completely copy paste to someone else's strategy for yourself, because your background is different, your education is different, your optional is different, everything is different about you. Find out what is different, what are your strengths and weaknesses, and work upon it. Yes. Pratibha, how did you manage your time throughout this? Because in my experience, I think this is amongst the very crucial part of your preparation, because nobody has excess of time, of course, but within that limited period of time also, you have to manage that time very well. Otherwise, you will never be able to make this mark. So what did you do about? Is there a secret? Is there a proper division of the subject? How did you manage the time for this preparation? Well, not really. There is no proper division subject-wise. It was just that I divided my time and my strategy based upon my own strengths. So, for example, I have a background in science and technology because I've done BTech, I have studied PCM, physics, chemistry and math. So I know a number of things. I get a grasp of it when I look at it. Okay, this is the mechanism behind it. A number of people don't get it. So I devote least time to science and technology. So that way, a number of people have a background in political science. So polity must be easy for them. A number of people have background in economy. So it's basically everyone's strategy is different. But when it comes to this exam, I think, first of all, when you start preparing, you just have to build your foundation. So devote most of time when you start preparing for it. Most of time should go for covering the static books, standard books that are there in the market and that everyone is required to read. First, get a grasp of it. Without it, you cannot, you cannot figure out the importance of current affairs also. Yes. What is happening in international relations? What is happening in parliament? Why is this law important? Mm-hmm. So these things come after you have a good foundation. Mm-hmm. And I think prelims is the test of that only. How good your basic knowledge is. Mm-hmm. So prelims is about that. Mains is about your critical analysis and that ability. And personality test is about your presentation skills. So you have to work on these three papers, these three stages based upon its requirement. So first of all, build your foundation knowledge. Second, you have to, for mains, you have to do a lot of brainstorming based upon your existing knowledge. You have to think about it. If they have asked this question, what is the crux behind it? What is the foundation behind it and how to build upon it? Yes. So that is very important. As far as day-to-day time scheduling is concerned, I used to study 10 hours a day. 10 hours a day was my basic daily routine. It was there. And I used to read newspaper every day. Okay. Even if there was nothing important, I just enjoyed reading it because it
it gave me a lot of satisfaction that I am in touch with something else other than these standard books, which becomes really boring when you are preparing for your third attempt. So reading newspaper is very important. It has helped me in number of ways. It has helped me in prelims, because obviously my current affairs was stronger because of it. Secondly, a number of things in lifestyle section has helped me. For example, I remember specific one embroidery type was mentioned one day in some page in lifestyle section, and I remembered it somehow, and it helped me in final examination for getting 2 marks in prelims, which is a huge thing. That goes a long way. That goes a long way. That you have to be really, really aware of what is happening around. And the questions of culture, a lot of time people are confused. Why are they asking this? Because it is in the news, you just have not read about it. Exactly. So newspaper is really a treasure of information. You have to go through it. When you enjoy reading it, it helps you in a number of ways. Yeah. So I used to read newspaper 2 hours a day. Then I had to devote my time based on if I'm preparing for prelims, then devote my time 4 to 6 hours on polity or history or economy, whatever I'm reading, then 2 hours per day for solving a test. So basically I used to practice every day when I was going for prelims. So I was practicing question every day, and that used to be my day. When I was preparing for mains, then most of my time used to go for the optional, because I had this confidence that I've prepared a lot of GS paper in my prelim stage only. Because again, I am all for building your foundation. So I was very confident that way. And when I was preparing for interview, then I was reading 3 newspapers, and I was devoting a lot of time for researching about my background. For example, if UP is my home state, then read about that. So basically everything about DAF you have to prepare. Then I also used to read a number of things from my GS paper itself. For example, international relations, I used to study from what I had done earlier. So that used to be my time management strategy. If I could ask you in a very rapid fire way, okay, so, you know, very famous nowadays, you know, you can ask rapid fire, that goes very well. Because many of my aspirant friends would be actually wondering, I hope you're comfortable in Hindi. By the way? Yeah, I'm completely covered. So, UP is my hometown, and I have studied in Hindi. That's okay. It's fine then. So, because it's better, because we have a huge audience, so some of them would be happy listening to that in Hindi. So, I'll mix it up, both of them. So, aapko, aapne bola main newspapers padhti thi. To main isse waise puchna chahta, because bahut sare aspirants mere through aapse zarur puchhayenge. Okay, ki kaun sa newspaper? Ye question hai. Okay. Hindu newspaper for prelims and mains, and when I was preparing for interview, then I was reading Indian Express, Times of India, and Economic Times. Lovely. So, ye jitne bhi aspirants dekh rahe hain, ye confusion ko hata dijiye ki kaun sa newspaper padhna, because Pratibha is saying that it is Hindu, that is okay. Second question, again coming through the aspirants, okay, via my medium. प्रतिभा ने एनसीईआरटी स्टडी की थी कि नहीं की थी? एनसीईआरटी मैंने बस जियोग्राफी के लिए स्टडी की थी 11th एंड 12th, एंड कल्चर की एक बुक है इंट्रोडक्शन टू इंडियन आर्ट. आई डोंट रिमेम्बर किस स्टैंडर्ड में है वो, बट ये दीज वर द ओनली एनसीईआरटी बुक्स दैट आई रीड. और नंबर 3, अनदर इंपॉर्टेंट, प्रतिभा आपने आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कब स्टार्ट की? बिकॉज एक ये भी एक बड़ी प्रॉब्लमैटिक सिनेरियो हो गया है कि कब स्टार्ट करना है आंसर राइटिंग एक्चुअली ट्रूली, और कितना घंटे पढ़ना है, एंड सो ऑन एंड सो फॉर्थ. जिसका कोई सो कॉल्ड कोई फॉर्मूला तो नहीं है, बट आई एम श्योर कि व्हाटएवर यू विल शेयर इट विल गो अ लॉन्ग वे इन हेल्पिंग द एस्पिरेंट्स. हाँ बिल्कुल, कोई इसका सेट फॉर्मूला नहीं है. मुझे लगता है आंसर राइटिंग स्टार्ट करने का सही टाइम तब है जब आपका फाउंडेशन बहुत ही स्ट्रांग हो, जब आपको कॉन्फिडेंस हो. ठीक है, वो कॉन्फिडेंस मुझे तब आया था जब मैंने सेकेंड अटेम्प्ट में प्रीलिम्स क्लियर किया था. तब मुझे लगा था कि और मेरे मतलब बेटर देन एवरेज मार्क्स आए थे प्रीलिम्स में, देन आई न्यू कि मेरा फाउंडेशन अच्छा है, एंड प्लस आई क्लियर्ड प्रीलिम्स, सो आई हैड टू सिट डाउन फॉर आंसर राइटिंग. मैंने शुरू की थी 2018 में प्रीलिम्स क्लियर करने के. प्रीलिम्स का दिन हो गया था, आई न्यू आई विल बी क्लियरिंग इट, एंड देन आई स्टार्टेड प्लानिंग फॉर आंसर राइटिंग. तो मैंने अपने सेकंड अटेम्प्ट में आंसर राइटिंग शुरू की थी. लवली.
प्रतिभा, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ इंटरकनेक्शन? मैं जब पढ़ाता हूँ स्टूडेंट्स को, मैं हमेशा बोलता हूँ इंटरकनेक्शन ऑफ फैक्ट्स होना चाहिए. ओके, सिर्फ एक यूनिडाइमेंशनल ये स्ट्रक्चर नहीं है, ये कोई ग्रेजुएशन स्कूल लेवल एग्जाम नहीं है. दे आर लुकिंग फॉर एडमिनिस्ट्रेटर्स जिनके पास एक मल्टी डायमेंशनल थिंकिंग होनी चाहिए. सो व्हाट इज योर व्यू ऑन दिस, कि इंटरकनेक्शन ऑफ फैक्ट्स होना चाहिए या नहीं होने चाहिए? बिल्कुल, इंटरकनेक्शन तो बिल्कुल होना चाहिए. पेपर बहुत ही डायनेमिक है आज, और ना सिर्फ मेंस का बल्कि प्रीलिम्स में भी इंटरकनेक्शन बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है. तो इंटरकनेक्शन ऑफ फैक्ट्स, इंटरकनेक्शन ऑफ डेटा एंड डिटेल्स, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस एग्जाम. इवन नॉट बस एक पेपर में ही नहीं, जैसे GS1 के पेपर में ही नहीं, GS1 और 3 के पेपर में भी इंटरकनेक्शन है, GS2 और 4 के पेपर में भी इंटरकनेक्शन है, और कई तो टॉपिक्स भी सेम है. ई गवर्नेंस इज अ टॉपिक दैट इज आस्क्ड इन पेपर 2 एंड पेपर 3, सो व्हाट बेटर इंटरकनेक्शन इज देयर. सो इट इज वेरी इवन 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 GS2 में एथिक्स का पार्ट आ ही जाता है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन उसमें गवर्नेंस के पार्ट में आता है, तो वो तो आपको लिखना ही है. और जो आप पेपर 2 में पढ़ते हैं, जितने लॉज पढ़ रहे हैं, जितने NGOs और प्रेशर ग्रुप्स, इन सब के बारे में पढ़ रहे, सब कुछ एथिक्स में यूज होता है जब आप केस स्टडी लिख रहे हो. तो इससे ये केस स्टडी तो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होती है इंटरकनेक्शन के लिए. तो जितना कुछ आपने इधर पढ़ा है सब यूज होता है, और सब आपको करना है. ये तरीका होता है अच्छे मार्क्स आने के लिए. बिकॉज मैं अगेन स्ट्रेस कर रही हूँ, मेंस आपकी नॉलेज का टेस्ट नहीं है, मेंस आपकी क्रिटिकल एनालिसिस एबिलिटी का टेस्ट है. तो ये आपको बहुत ही ज्यादा ध्यान में रखना है. प्रतिभा, मैं बिल्कुल न्यू एस्पिरेंट की तरह सोचता हूँ, अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि मैं न्यू बिल्कुल फर्स्ट अटेम्प्ट है, should I go alone or should I have a mentor or a teacher with me? कि मैं अकेले कर लूं? I think mentor बहुत जरूरी होता है, बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है. जब आप फर्स्ट टाइम एग्जाम देने आ रहे हैं, आपको कुछ भी नहीं पता है, और मार्केट में इतना इंफॉर्मेशन है, और मार्केट ही नहीं, ऑनलाइन जब से इंटरनेट हैज बिकम ubiquitous, इंफॉर्मेशन ओवरलोड हो गया है एक्चुअली. तो आपको फिल्टर करना पड़ेगा. मैं पहले भी सबको बताती आई हूँ कि आपको अपने सोर्सेज लिमिटेड रखने हैं जब आप इसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, बिकॉज इट्स नॉट पॉसिबल फॉर ह्यूमन माइंड टू गेट होल्ड ऑफ सो मच इन्फॉर्मेशन. तो ये उसके लिए एक मेंटोर का होना जरूरी है जो आपको गाइडेंस प्रोवाइड करे. अब आपको वो मेंटोर आपको भी बहुत ही सिलेक्टिवली चूज करना पड़ेगा, कि कोई भी आप किसी को भी मत सेलेक्ट करिए. आप उसका एक्सपीरियंस देखिए इस एग्जाम में क्या है. अगर उसने एग्जाम्स लिखे हैं, ही हैज क्लियर्ड इट, ही और शी हैज क्लियर्ड इट, देन ऑब्वियसली उसको कुछ नॉलेज होगा. तो ऐसे लोग से काफी इन्फॉर्मेशन मिलती है. और बहुत सारे लोगों को भी मेंटोर मत बनाइए, क्योंकि इट इज नॉट पॉसिबल टू अडॉप्ट एवरीवन्स स्ट्रेटजी. सो इसमें अगेन यही चीज आती है कि आपको अपने आप को समझना पड़ेगा इस एग्जाम के लिए. व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस, एंड बेस्ड अपॉन दैट यू सेलेक्ट अ मेंटर. और उस पर डिस्कस करो कि सर मेरी ये स्ट्रेंथ है, सर मेरी ये वीकनेसेस है, मैं आंसर ऐसे नहीं लिख पा रहा, तो आप बताओ इसमें क्या करना है. अपने आप को समझो, देन यू कैन फाइंड हु इज द बेस्ट पर्सन टू गाइड यू. प्रतिभा, सिंस यू आर एन IIT, एक और एक हमने देखा है फॉर ओवर सम पीरियड, और इस साल भी काफी हमने ये देखा है दैट IITs आर मेकिंग सम ह्यूज यू नो रिजल्ट्स, दे प्रोड्यूसिंग सम ऑसम रिजल्ट्स इन UPSC. एक पहले से ही वर्जन था और एक और वर्जन अब आ गया है, कि क्या ऐसा जरूरी है कि मैं किसी रेप्यूटेड इंस्टीट्यूशन से, रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी से पास आउट होऊंगा तो मेरे को UPSC पास करना इजी है? इज इट समथिंग कि ये कंप्लीटली एक कोइंसिडेंस होके रह गया? आई डोंट थिंक सो कि रिप्यूटेड इंस्टीट्यूशन से पास होना जरूरी है, क्योंकि बहुत से IIT के लोग क्लियर नहीं भी कर पाते. तो जब आप ये डेटा देख रहे हैं कि इतने IITs ने क्लियर किया है, एट द सेम टाइम नो वन इज लुकिंग एट द डेटा कि कितनों ने नहीं किया है. ठीक है, तो एक वो बहुत जरूरी पहलू है. डज इट गिव यू एन एडवांटेज? डज इट गिव यू एन एज? आई थिंक इट डज, बिकॉज़ एक तो जो लोग IIT क्लियर करते हैं, मुझे लगता है दे हैव ऑलरेडी वर्कड हार्ड पहले भी. तो उनको एक आइडिया है कि एक ऐसा एग्जाम क्लियर करने के लिए कितना हार्ड वर्क चाहिए होता है. जब फॉर एग्जांपल मैं आ रही थी, तो मैंने इमेजिन किया कि मैंने अपनी लाइफ में सबसे ज्यादा हार्ड वर्क कब किया है, और मैंने 2 साल किए थे 11th और 12th में. मैं सोचा कि उस टाइम पे मुझे स्कूल भी जाना होता था, पढ़ना भी होता था, दैट वॉज वेरी हार्ड. एंड अगर मैं उस टाइम पे कर पाई व्हेन आई वॉज दैट यंग, तो मैं probably इस time कर सकती हूँ. तो मुझे ये hard work वाला concept लगता है कि probably people are used to it. और भी colleges के लोगों ने hard work definitely किया है, मैं वो deny नहीं कर रही, बस मैं अपना personal experience बता रही हूँ कि मैंने वो time imagine किया था, और फिर मैंने कहा कि मैं कर लूँगी, ठीक है जो भी आएगा.
और दूसरा ये है कि आईआईटी ऑब्वियसली इट इज वन ऑफ द बेस्ट एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया, जहाँ पे अभी इंटरनेशनल रैंकिंग में भी शाइन कर रहा है और बहुत सारी प्रोग्रेस कर रहा है. तो हमारी एजुकेशन भी बहुत कुछ क्रिटिकल एनालिसिस पे बेस्ड थी. हम जब आईआईटी में एग्जाम्स देने जाते थे, मुझे याद है कि हम हमारे फ्रेंड्स कभी रट के कुछ नहीं जाते थे. हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते थे, ठीक है अब हमें पता है कि पीछे क्या है, अब जाके वहां पे हम लिख देंगे. यस तो आई थिंक हमारी वो प्रैक्टिस काफी पहले से थी, जो कि इंडिया में सिंस बहुत ज्यादा एजुकेशन बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में अभी भी रोट लर्निंग है. तो एक होता वो डिसएडवांटेज होता है ऐसे इंस्टीट्यूशंस में, पर आईआईटी के अलावा भी बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे एजुकेशन क्वालिटी पे बहुत फोकस है और वहाँ के स्टूडेंट्स हर एरियाज में शाइन करते हैं. तो वो यूपीएससी के एग्जामिनेशंस में भी होता है, दिस इज नॉट एन एक्सेप्शन. तो आई थिंक ये जो फिनोमिना है कि आईआईटी के स्टूडेंट्स बहुत सारी फील्ड्स में अच्छा एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, वो यहाँ पे भी हो रहा है. बस ये कि अच्छा, इट इज आप नॉट स्पेसिफिकली फॉर यूपीएससी, इट नो इज फॉर जनरल. नॉट एट ऑल. हाँ, इट इज नॉट स्पेसिफिक टू सिविल सर्विसेज. और उसके अलावा एक और ये भी चीज है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो ऐसे इंस्टीट्यूशन से नहीं भी है वो भी क्लियर कर रहे हैं, क्योंकि वो खुद भी बहुत हार्ड वर्किंग है, क्योंकि करेक्ट. उनको खुद अच्छी मेंटरशिप अच्छी गाइडेंस मिली है. तो हर एक चीज की वैल्यू है, यस और अगर वो चीजें सही से अलाइन हो जाती हैं आपकी लाइफ में तो आप क्लियर कर लेते हैं. करेक्ट करेक्ट. प्रतिभा, एक और इम्पोर्टेंट पार्ट होता है कि सी, ये तो मान के ही जाना पड़ेगा, दिस इज नॉट मियरली एन एग्जाम. ये बड़ा मेजर चैलेंज होता था कभी 1 साल, 2 साल, 3 साल. यू रियली आर काइंड ऑफ नर्वस, पता नहीं क्या होने वाला है, तो दैट्स इट. सो व्हाट डू यू सजेस्ट कि क्या, मतलब व्हाट इज योर मोटिवेशन? मैं हमेशा ये जानना चाहूंगा कि क्या मोटिवेशन होता है, नंबर 1, टू एवरी यूपीएससी एस्पिरेंट जो लगा रहता है कि यार 3 साल और चले जाएगा तो भी हम देख लेंगे, और नंबर 2, इज देयर अ टॉपर मेंटालिटी? ऐसी मेंटालिटी नाम की कोई वस्तु है जो टॉपर मेंटालिटी होती? मैं बिल्कुल डिनाई करूंगी, ऐसी कोई वस्तु नहीं होती है. जब ओके, मैं करने आई थी सही. ऐसे आई एम तो लॉयर, तो मेरा तो ऐसा पूछना है कि नहीं, भाई ऐसे नाम की हाँ, कोई वस्तु तो नहीं है कहीं, ऐसा कोई अस्तित्व नहीं है. इवन मेरी फैमिली और फ्रेंड्स शॉक्ड थे कि मेरी रैंक 3 आ गई है, क्योंकि मैं उनको बताती थी कि मेरी प्रिपरेशन का क्या लेवल था. और मैंने बहुत मुझे ऐसा लगता था कि मैंने जो स्टैंडर्ड अपने लिए सेट किया था वो मैंने परफॉर्म ही नहीं किया एग्जाम में. तो मैंने अच्छा. अपने सारे फ्रेंड्स को बोला कि मैं वो करके नहीं आई हूँ जो चाहिए. टॉप टॉप करने का तो नहीं, मैं उनको ये बोलती थी जो चाहिए आईएएस बनने के लिए, मैं उनको ये बोल के आती थी. और फिर जब ये हो गया तो हर कोई शॉक्ड था कि ट्रूली किसी को नहीं पता होता कि तुम इस लेवल तक जाने वाले हो. यू आर जस्ट वर्किंग फॉर अ गोल दैट यू हैव सेट फॉर योर सेल्फ. मैं भी वही कर रही थी. मैंने अपने 4 महीने प्रीलिम्स के मेंस के बीच में अपने लिए गोल सेट किया था कि मुझे यहाँ तक जाना है. मैं उसके लिए वर्क कर रही थी बस, और कुछ नहीं. मुझे रैंक अंडर 10 नहीं ला रहा था, अंडर 50 मेरा गोल नहीं था. मुझे बस इतना कि इसको आप आईएएस ये भी बनना नहीं है. कर सकते, आप यू कैन नॉट, यू कैन नेवर नो दैट यू आर स्कोरिंग दैट गुड. नो नो नो, मेरे एक्सपीरियंस के बाद मुझे लगता है कि नहीं होता है ऐसा कुछ. टॉपर मेंटालिटी नहीं होती है. अगर आप हार्डवर्क कर रहे हैं, अगर आप अपने गोल के लिए एकदम कमिटेड हैं, तो फिर ऐसी चीजें हो जाती है. और फिर अगेन मैं यही कहूंगी कि आई एम थैंकफुल टू गॉड कि जो चीजें मैंने कही सही से अलाइन हो गई थी. मुझे अच्छे मेंटर्स मिले थे, अच्छे फ्रेंड्स मिले थे, मेरी फैमिली ने काफी सपोर्ट किया, और ये चीजें धीरे धीरे करके आज यहाँ तक मुझे लेकर आई है. That's nice. So, what does Pratibha do when she is not doing anything? In the sense, what is your free time? अगर आपको मिलता है तो. मैं बहुत सारी एक्टिविटीज करती हूँ बेस्ड अपॉन माय मूड. जैसे जब मैं प्रिपरेशन कर रही थी तो मैं बहुत सारे स्टैंड अप कॉमेडी के वीडियोस देखती थी, क्योंकि मुझे वो चाहिए होता था कि थोड़ा सा हंसने के लिए कुछ चाहिए. फिर खाली टाइम में अपने फ्रेंड्स फैमिली को कॉल करती हूँ. मैं फ्रेंड्स टीवी सीरीज एक था उसके एपिसोड्स में लगा के बैठ जाती थी कि मुझे ये देखना है. और फिर कुछ नहीं हुआ तो फिर मैं जैसे राज्यसभा टीवी के वीडियोस देख लेती थी. उसको मैं अपने स्टडी आवर्स में नहीं काउंट करती थी, क्योंकि वो हाँ वो मुझे थोड़ा सा रिलैक्सिंग भी लगता था कि ज्यादा इन्फॉर्मेशन ओवरलोड नहीं, मुझे पता है ये बस रिवाइज हो रहा है ये जो बोल रहे हैं. वो एक चीज है, वो मैं करती थी. उसके अलावा जब मेरा एग्जाम का टाइम नहीं होता था, फॉर एग्जाम्पल प्रीलिम्स मेंस नहीं है और मेंस का रिजल्ट नहीं आया 2 महीने हैं, उस टाइम में मैं एक्सरसाइज, योगा, डेली योगा और थोड़ा सा मेडिटेशन, इन सब पे फोकस करती थी. और कभी कभी मैं पेंट करती हूँ तो वो मैं कर लेती हूँ. ऑब्वियसली उसके अलावा म्यूजिक सुनना, और अभी रिसेंटली मैंने फिर से नॉन फिक्शन पढ़ना शुरू कर दिया है. तो ये सब एक्टिविटीज हैं जो मुझे जैसा मूड होता है मैं उसमें खुद को खुश रखने के लिए
मैं वो करती हूँ। लवली प्रतिभा, मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा जो बहुत स्पेसिफिक है और जो मुझे बार बार पूछे जाते हैं, और इवन आफ्टर रिपीटेड क्वेश्चनिंग मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट्स इस मामले में कभी क्लियर नहीं होते। नंबर वन इज ऑप्शनल्स कैसे चूज करना, अ वेरी मेजर प्रॉब्लम। ओके, क्या मैं ट्रेंड चेजिंग करूं, क्या मैं डेटा देखूं, क्या आपने जिसने टॉपर ने लिया है, क्या कोई फैशन आता है कि ये करेंगे तो इजी हो जाएगा। हाउ डिड हाउ व्हाट इज देयर अ मेथड ऑफ चूजिंग ऑप्शनल कि इट्स जस्ट समथिंग एल्स। आई थिंक बहुत से लोग ट्रेंड चेज करते हैं, क्योंकि मैंने अपने बहुत सारे फ्रेंड्स से भी देखा है, उन्होंने बेस्ड अपॉन कि इस साल कितने किस ऑप्शन में सेलेक्ट हुए उसके बेसिस पे सेलेक्ट किया है। और जब मैं आई थी, मेरे लिए भी ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था कि क्या लो। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स सोशियोलॉजी पढ़ रहे थे, कुछ एंथ्रोपोलॉजी पढ़ रहे थे। फिर मैंने अपने लिए क्या किया था, मैंने सेम चीज करी थी कि मैंने सोचा कि मेरी स्ट्रेंथ्स क्या हैं। एक तो ये था कि मैंने बीटेक इंजीनियरिंग फिजिक्स में किया है, तो फिजिक्स का मुझे थोड़ा नॉलेज है। सेकंड, मैंने फिजिक्स के अपनी एक फ्रेंड के सारे नोट्स उठाकर देखे कि है क्या इस एग्जाम के लिए क्या है, तो मैंने सारी चीजें देखी। ये बस टॉपिक देखकर कुछ नहीं होता ऑनेस्टली, क्योंकि आपको पता नहीं चलता अंदर क्या है और आप उसको कर पाओगे या नहीं। फिर मैंने सारे टॉपिक्स देखे। अब मुझे फिजिक्स ऑलरेडी आता था, तो मैंने कहा ये सब तो मैंने किया हुआ है, ये हो जाएगा। फिर मैंने क्वेश्चन पेपर उठाकर देखे, किस तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं, कितना डायनेमिक है, कितना स्टैटिक है, मैं उसको कर पाऊंगी या नहीं। मैंने वो भी देखा, सारी चीजें अलाइन हो रही थी। फिर मैंने ये भी देखा कि कितने लोग सेलेक्ट होते हैं। फिजिक्स से बहुत कम लोग जाते हैं, इट्स नॉट अ ट्रेंड, रेयरली ऐसे होता है कि इतना टॉप कर जाए फिजिक्स। तो फिर वो चीज थी। फिर मैंने कंपेयर किया ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट से कि उसकी क्या डिमांड है, तो उसमें टॉप कंटेंट है सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, यही सब होते, पॉलिटिकल साइंस, ये सब चीजें होती है। मैंने उसके क्वेश्चन पेपर और उसके चीजें देखी, और मैंने मुझे ये चीज पता थी कि मेरी आंसर राइटिंग स्किल्स उस टाइम पे मुझे ये पता था अच्छी नहीं है, और प्लस मुझे ये चीज पता थी मेरी लैंग्वेज स्किल्स वीकर होंगी एज कम्पेयर टू स्टूडेंट्स जिनने ये किया है, क्योंकि मैं खुद हिंदी मीडियम से थी। Okay. तो मुझे ये चीज अपने बारे में पता थी कि मेरी लैंग्वेज स्किल्स और राइटिंग स्किल्स उतनी अच्छी नहीं है जितना कि मैं फिजिक्स में कर सकती हूँ। तो मेरा अप्रोच करने का तरीका ये था कि मेरी खुद की क्या स्ट्रेंथ वीकनेसेस हैं और मैं क्या डिमांड वो फुलफिल करने का पोटेंशियल मेरे अंदर है या नहीं है। इन अदर वर्ड्स, आप खुद को एनालाइज कर रहे थे, यू आर नॉट एनालाइजिंग द सब्जेक्ट। बिल्कुल नहीं, मैं किसी और चीज को एनालाइज नहीं कर रही थी, मैं पूरे टाइम देख रही थी कि ये ऑप्शनल मेरे साथ कितना फिट होता है, रादर देन कि बाकी लोग किसी और ऑप्शनल के साथ कितना फिट हो रहे हैं। मैं बाकी लोगों की स्ट्रेटजी नहीं बता सकती, पर मैंने बहुत सा देखा है कि लोग ट्रेंड के पीछे भागते हैं, तो ये चीज ध्यान में रखनी होगी जब भी ऑप्शन सिलेक्ट कर रहे हैं। यस, और एक प्रतिभा, सीन जब मैं अपनी लॉ प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर रहा था, मैंने मतलब जूनियर लॉयर, तब से मैं आए, ये मेरा प्रपोजिशन है, एंड यू आर आई विल बी हैप्पी टू बी करेक्टेड ऑन दिस पार्ट, आपको अपना बता सकते हैं। मैंने सारी सुप्रीम कोर्ट जजमेंट जो मैं पढ़ता था, मैं उसको अपने हैंड रिटन नोट्स बनाता था। ओके, ऑल्दो तब भी इट वाज अवेलेबल कि आप इसको सिर्फ ऐसा यू नो पीडीएफ फॉर्मेट में सेव कर लो या समथिंग लाइक दैट। सो एंड आई थिंक इट हैज वर्क वेरी वेल फॉर मी, बट क्या एक यूपीएससी एस्पिरेंट को भी ये करना चाहिए, शुड ही मेक हैंड रिटन नोट्स की जो इंटरनेट से या मिल जाता है करोल बाग में, राजेंद्र नगर में, वो जमा कर दे के पढ़ना चाहिए? हाउ डू यू, मतलब क्या आपने बिल्कुल, मुझे लगता है मेरे लिए खुद के नोट्स प्रिपेयर करना बहुत हेल्पफुल था। एक तो जब मैं पहली बार लिख रही थी तभी मुझे बहुत सारी चीजें याद हो गई, और दूसरा जब मैं रिवाइज कर रही थी तो ये था कि मुझे पता है कि कौन सा कंटेंट कहाँ पे है, तो मेरे लिए रिविजन करना बहुत क्विक हो गया था। और वो मुझे सबसे ज्यादा फ्रूटफुल चीज लगी थी, क्योंकि आप जब सीधे बुक से पढ़ रहे होते हो आपके पास बुक्स का ढेर कलेक्ट हो जाएगा। Yes. आप कब रिवाइज करोगे, उसको देख के लोग डीमोरलाइज हो जाते हैं कि ये तो रिविजन रिविजन समथिंग को ज्यादातर लोग कंप्लीटली इग्नोर करके बैठते हैं कि रिविजन तो जम्मर जो होती है, मतलब बस पढ़ के कुछ नहीं होगा जब तक आपके माइंड में इंफॉर्मेशन कंसोलिडेट नहीं होगी और आप उसको रिप्रोड्यूस नहीं कर पाओगे। तो ये पार्ट काफी इम्पोर्टेंस रखता है, तो हर किसी को अपने हिसाब से देखना पड़ेगा कि रिविजन कितना एफिशिएंटली वो किस वे में कर सकते हैं। अब मेरे लिए बुक्स का ढेर में देखकर तो मैं नहीं करूंगी कि मैं इसको खत्म ही नहीं कर सकती, दिस इज टू मच। और जब मैंने हैंड रिटन नोट्स बनाए तो वो थोड़ा सा एकदम एक बैग में आ गया था, एक फाइल में आ गया था, एंड आई वाज कॉन्फिडेंट कि ठीक है ये तो हो जाएगा। yes. तो इस वे में हैंड रिटन नोट्स बहुत जरूरी हैं।
और दूसरा, जब आप हैंड रिटन नोट्स बना रहे हैं तो आप खुद से भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन टॉपिक वाइज उसमें ऐड कर सकते हैं उसी के नीचे, तो एक कंटिन्यूटी मेंटेन हो जाती है एक टॉपिक की. बट अगर आप सिर्फ सीधे बुक से पढ़ रहे हो तो वो एक टॉपिक कई जगह अलग अलग पेजेस पे होगा, या फिर अगर आप कोई मंथली करंट अफेयर्स की बुक पढ़ रहे हो तो एक टॉपिक हर मंथ में थोड़ा थोड़ा आया होगा, तो वो दिमाग में एक साथ फिट नहीं होता है, पिक्चर नहीं बनती है. तो एक मेंटल पिक्चर मुझे लगता है बनाना कैंडिडेट के लिए इजी होता है जब वो आंसर राइटिंग फाइनली कर रहा है. यस, और अपनी राइटिंग मेरे ख्याल से फैमिलियर भी हो जाती है सिंस. बिल्कुल, हाँ. और मैंने हमेशा से, इस बार भी जब मैं नोट्स बना रही थी तो मेरे दिमाग में ये था कि अगर इन केस मेरा इस साल नहीं हुआ तो ये अगले साल मेरे काम आने वाला है. मतलब ये लाइन एक हिम्मत की दास्तान बताता है कि यू नो एक एस्पिरेंट को कितना मोटिवेशन होना चाहिए. हाँ. कि मुझे ये एम अचीव करना है रिगार्डलेस ऑफ कि हाउ मेनी इयर्स इट टेक्स एंड हाउ मच एफर्ट डज इट टेक. That is very good, Pratibha. We are very, very impressed by that part, or sabse acha ki aapne ek plan ke anusar kiya and still, you know, that is what is more important, kyunki bohot sare students isko ek luck factor ki tarah, gamble ki tarah bhi kar lete, which I think is not acceptable. So we are very, very happy, Pratibha. Any parting message that you would like to share, kyunki is time pe many young aspirants aapki taraf dekh rahe honge for inspiration and motivation ki kaise, you know, ye so called jung jeetni hai. At least, what is the process for that? So please give your parting message for thousands and thousands of our young friends here, please. Definitely, मैं मैसेज देना चाहूंगी क्योंकि एक तो बहुत ही अनसर्टेन टाइम में अभी हम रह रहे हैं और एस्पिरेंट्स के लिए ये कितना मुश्किल है ये मुझे भी पता है. मेरा खुद का पर्सनालिटी टेस्ट पोस्टपोन हो गया था फॉर 2.5 months, तो बहुत ही अनसर्टेन टाइम्स में हम रह रहे थे कि पता नहीं क्या होगा. तो सारे स्टूडेंट्स के लिए मैं ये कहना चाहूंगी, प्रीलिम्स बहुत ही पास है. आपने अपने लिए एक गोल सेट किया है कि आपको आईएएस बनना है या फिर जो भी ऑफिसर आपको बनना है वो आपका गोल है, और आपको अब बस वही चीज दिमाग में होनी चाहिए. बाहर दुनिया में जो भी चल रही है आपको निकालनी पड़ेगी दिमाग से, और अब ये टाइम है जब आपको रिवाइज करना है और प्रैक्टिस करने हैं क्वेश्चंस प्रीलिम्स क्लियर करने के लिए. ये बहुत ही जरूरी है, इसके बगैर प्रीलिम्स के पहले आप कॉन्फिडेंट नहीं हो पाएंगे. तो कॉन्फिडेंस गेन करना बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस प्रोसेस का. तो अब रिविजन करो और प्रैक्टिस करो क्वेश्चंस की, एंड प्लीज अपने सोर्सेज लिमिटेड रखो. बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, सबके पीछे नहीं भागना है. अपनी जो आपने ऑलरेडी पढ़ लिया उसी में से आने वाला है, तो अपने सोर्सेज लिमिटेड रखें. एंड आई जस्ट विश ऑल द एस्पिरेंट्स वेरी बेस्ट. आई होप एंड आई प्रे दैट कि वो अपना गोल अचीव करें. मुझे बहुत खुशी होगी जब, जैसे लोग इतना हार्ड वर्क करने के बाद यहाँ तक आते हैं तो बहुत ज्यादा खुशी होती है हर किसी को. मुझे खुद भी है और मैं चाहती हूँ कि हर कोई ये एक्सपीरियंस कर पाए. मैं सबके लिए बस यही कहना चाहती हूँ. दैट इज, थैंक यू वेरी मच प्रतिभा. दैट वाज वेरी वेरी नाइस एंड एनरिचिंग एक्सपीरियंस टॉकिंग टू यू. वेरी वेरी इंप्रेस्ड बाय योर सॉर्टेड माइंड एंड योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सब्जेक्ट एंड द प्रोसेस. उसका सबसे इंपॉर्टेंट वो था. We wish you all the best, okay, that you lead India to even more glory and even more success, and you have a very, very glorious career and an even more glorious life. So thank you very much. God bless and Jai Hind. Thank you very much. Thank you so much.